बच्चों, आज का हम जो टॉपिक लेके चलना चाहते हैं वो है हमारा रिलेटिव वेलोसिटी। तो रिलेटिव वेलोसिटी का मतलब होता है किसी के रिस्पेक्ट में किसी की वेलोसिटी। आप जिसके रिस्पेक्ट में वेलोसिटी निकालते हो आप उसको रेस्ट में लेकर आते हो। सपोज करो आप एक ट्रेन के अंदर बैठे हो और आपको लगता है कि आपकी ट्रेन चलने लगी, जबकि थोड़ी देर के बाद आपको पता चलता है कि आपके सामने वाली ट्रेन चल रही थी। उसका रीजन क्या है? उसका रीजन है आप जिस ट्रेन में बैठे हो, आपको पता है कि आपकी ट्रेन अभी थोड़ी देर में मूव करेगी, तो आपके दिमाग में assumption, सामने वाली ट्रेन को आप ये मान के चल रहे हो कि वो ट्रेन अभी रेस्ट में है। जैसे इस ट्रेन ने अपना मोशन स्टार्ट किया तो आपको ऐसा लगता है कि जैसे कि इस ट्रेन ने मोशन ना स्टार्ट किया हो और आपकी ट्रेन ने अपना मोशन स्टार्ट कर दिया। क्यों? क्योंकि इसकी पोजीशन आपके रिस्पेक्ट में चेंज हो रही है। तो या तो ये मूव कर रही है या आप मूव कर रहे हो। तो अब आप ये मान चुके हो कि आपकी ट्रेन मूव करेगी और सामने वाली आपकी ट्रेन रेस्ट में है। तो आपने क्या करा, आपको लगा कि इसके रिस्पेक्ट में आप मूव कर रहे हो, इसको आपने रेस्ट में माना, तो आपको लगा कि आपकी ट्रेन मूव कर रही है। जब ये ट्रेन आपको क्रॉस करके निकली तो आपके सामने वाला पेड़ आपके सामने खड़ा था, तो आपको लगा कि अरे पेड़ की पोजीशन तो मेरे रिस्पेक्ट में चेंज नहीं हुई, तो इसका मतलब आपके पास में मेरी वेलोसिटी जीरो है, मैं खुद रेस्ट में हूं, वो ट्रेन मूव कर रही थी। जो हमारा दिमाग वही मानता है जो हमारी आंखें देखती हैं। हमारी आंखें दिमाग को सिग्नल देती हैं और दिमाग उसको इंटरप्रेट करता है। तो रिलेटिव वेलोसिटी का यही कॉन्सेप्ट है। जब कभी आपने देखा होगा कि आप किसी ट्रेन में जाते हो तो आप देखते हो कि चांद आपके साथ चल रहा है, पेड़ आपके साथ चल रहे हैं। क्यों? क्योंकि आपको पता है कि अब आप उस केस में ये दूर के पेड़ों को, जो बहुत दूर के पेड़ है और एक आपके पास में चांद है और एक आप हो, तो आपको पता है कि आपके रिस्पेक्ट में जो पेड़ों की पोजीशन है वो चेंज हो रही है, पर जो आपसे बहुत दूर चांद है उसकी पोजीशन भी चेंज होनी चाहिए, लेकिन वो चेंज नहीं हो रही। तो आपको लगता है कि चांद भी मूव कर रहा है, हम तो मूव कर ही रहे हैं और चांद हमारे साथ साथ मूव कर रहा है, क्योंकि हमारे रिस्पेक्ट में चांद की पोजीशन चेंज नहीं हो रही। चांद की पोजीशन चेंज हो रही है ग्राउंड के रिस्पेक्ट में, हमारी पोजीशन चेंज हो रही है ग्राउंड के रिस्पेक्ट में। हमारी पोजीशन ग्राउंड के रिस्पेक्ट में चेंज हो रही है, मतलब हम मूव कर रहे हैं। हमारी पोजीशन चेंज हो रही है चांद के रिस्पेक्ट में होती तो हमें लगता है कि अगर ये तो चांद मूव कर रहा है या हम मूव कर रहे हैं। चांद की पोजीशन ग्राउंड के रिस्पेक्ट में चेंज हो रही है, आपकी पोजीशन ग्राउंड के रिस्पेक्ट में चेंज हो रही है। ग्राउंड पीछे जा रहा है, आप आगे जा रहे हो, चांद आगे जा रहा है। ग्राउंड के रिस्पेक्ट में चांद आगे जा रहा है, ग्राउंड के रिस्पेक्ट में आप आगे जा रहे हो। आप भी मान के चलते हो कि आप दोनों आगे जा रहे हो और दोनों साथ चल रहे हो। ये है रिलेटिव वेलोसिटी। पहला एग्जांपल लिया आपने, पहला क्वेश्चन पढ़िए। Man is walking on a level road at a speed of 3 km/h. देखो, एक आदमी 3 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से मूव कर रहा है। Raindrop fall vertically with a speed of 4 km/h. रेन ड्रॉप 4 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से आपके पास में ग्राउंड पर फॉल करती है वर्टिकली। तो बेटे एक पॉइंट को रेन ड्रॉप डाउनवर्ड डायरेक्शन में लेके जाना चाहती है और मैन उसको लेके जाना चाहता है 3 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से फॉरवर्ड। रेन लेके जाना चाहती है उसको 4 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से डाउनवर्ड। अब देखो ध्यान से समझना, अब आप अपने रिस्पेक्ट में रेन को देखना चाहते हो कि आपके रिस्पेक्ट में रेन आपको किधर अप्रोच करती है। आपके रिस्पेक्ट में रेन आपको जहां पर भी अप्रोच करती है, आप उस डायरेक्शन को रेन की अपरेंट डायरेक्शन मानकर अम्ब्रेला को होल्ड करते हो। ये तो होता है। मैं बारिश से बचने के लिए आपको अम्ब्रेला उसी डायरेक्शन में करना होगा जिधर बारिश आ रही है। तो देखो, आप पर्सन के रिस्पेक्ट में रेन फाइंड आउट करना चाहते हो, तो पर्सन को सबसे पहले आपने किस में लेकर आना पड़ेगा? रेस्ट में। तो पर्सन को आप रेस्ट में लेकर आए तो कितना होगा? माइनस का वेलोसिटी ऑफ मैन। अब ये माइनस का वेलोसिटी ऑफ मैन और ये है वेलोसिटी ऑफ रेन। इन दोनों को अगर आप ऐसे करके पूरा कर देते हो, इनके बीच में जो निकल जाते हैं वो होती है रिजल्टेंट वेलोसिटी। ये आपके पास में वर्टिकल है, आपको ऐसा लगेगा भाई ये रिजल्टेंट है, तो ये रिजल्टेंट है, तो इस डायरेक्शन में आपके पास में अम्ब्रेला को होल्ड करना चाहिए। अम्ब्रेला को वर्टिकल से किसी एंगल पर होल्ड किया जाता है,
तो ये एंगल वर्टिकल से सपोज करो कितना आपके पास में थीटा, तो यहाँ भी वर्टिकल से कितना होगा आपके पास में थीटा। अब अगर आप इसके अंदर लगाते हो टेन थीटा, तो टेन थीटा देखो ये वेलोसिटी ऑफ मैन, तो ये भी वेलोसिटी ऑफ मैन, तो टेन थीटा होगा आपका वेलोसिटी ऑफ मैन अपॉन वेलोसिटी ऑफ रेन। तो वेलोसिटी ऑफ मैन कितना है आपके पास 3 किलोमीटर पर आवर, वेलोसिटी ऑफ रेन कितनी है आपके पास 4 किलोमीटर पर आवर, यूनिट सेम होनी चाहिए। तो कितना होगा आपके पास में 3/4, टेन थीटा इज 3/4। आप इसको थीटा इज इक्वल्स टू टेन इनवर्स 3/4 भी लिख सकते हो। जी बेटे, हाँ जी बेटे, चलिए अच्छा चल ले लेंगे शायद, मुझे याद आ गया, वहां पर रखी है उसमें से निकाल सकते हो। हाँ पर अपने रजिस्टर में कर लेते तो ज्यादा अच्छा रहता तुम्हें, ज्यादा बेटर रहेगा क्योंकि 18-20 क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट। जी बेटे अगला क्वेश्चन पढ़िए। Rain is falling vertically with a speed of 35 meter per second. देखो रेन इज फॉलिंग वर्टिकली विद स्पीड ऑफ 35 मीटर पर सेकेंड। Winds start blowing after some time with a speed of 12 meter per second. देखो बेटे ये दो क्वेश्चन साथ लेने का मकसद था कि हम आपको एक कॉन्सेप्ट क्लियर कराना चाहते हैं, ध्यान समझिएगा। विंड किस डायरेक्शन में चल रही है? विंड East to west direction. अच्छा ठीक है, तो आपके पास ईस्ट टू वेस्ट डायरेक्शन में आपके से विंड चल रही है। आपके पास इधर नॉर्थ होता है, इधर आपके पास साउथ होता है, ठीक है जी। इस तरफ आपके पास ईस्ट होती है और इस तरफ आपके पास वेस्ट होता है। तो विंड आपके पास ईस्ट टू वेस्ट डायरेक्शन में चलती है, मतलब इस ईस्ट टू वेस्ट डायरेक्शन में विंड आपका ब्लो कर रही है 12 मीटर पर सेकेंड। देखो बच्चों अब जरा समझ के चलना, आपके पास रेन जब आएगी तो विंड भी आपके ऊपर है और रेन भी आपके ऊपर है। हवा में ही कहीं रेन की ड्रॉप के ऊपर एक फोर्स लगना शुरू हो गया 12 मीटर पर सेकेंड की स्पीड से। तो हवा के अंदर ही रेन की ड्रॉप पे दो डायरेक्शन में फोर्स लग रहे हैं, एक तो वो फोर्स ग्रेविटेशन का जो इसे नीचे लेकर आता है और एक वो फोर्स जो इसे ईस्ट टू वेस्ट डायरेक्शन में लेकर जाता है। तो अब जो आपका रिजल्टेंट होगा वो इन दोनों का रिजल्टेंट होगा। तो इन दो का जो रिजल्टेंट होगा वो क्या होगा आपके पास कुछ इस तरीके से बीच में होगा। तो अब आपको जो फाइनली विंड अप्रोच करेगी, अब देखो आपको किसी को रेस्ट में लेके नहीं आना पड़ा, आपको किसी को रेस्ट, आपको किसी के रिस्पेक्ट में निकालना, आपको तो वो डायरेक्शन फाइंड आउट करनी है जिस डायरेक्शन में रेन आपको अप्रोच कर रही है। आपके रिस्पेक्ट में आप तो खड़े हो, हवा में ही आप यहां कहीं खड़े हो, हवा में कहीं रेन नीचे आ रही थी, इसने यहां गिरना था, आप तक पहुंचना ही नहीं था, हवा इसको ब्लो कराकर आप तक लेकर आई है। यहां आपके पास में कहीं मैन खड़ा है, एयर इसको ब्लो कराकर लेके आई है आपके पास इस डायरेक्शन में, आपको अम्ब्रेला ऐसे होल्ड करना पड़ेगा कि आप इसे अवॉइड कर सको। तो अम्ब्रेला यहां से थीटा, यहां से कितना होगा आपके पास में थीटा, ये थीटा आपके पास टेन थीटा इज इक्वल टू वेलोसिटी ऑफ विंड अपॉन वेलोसिटी ऑफ रेन। मतलब वेलोसिटी ऑफ विंड कितनी है आपके पास 12 और वेलोसिटी ऑफ रेन कितना आपके पास 35, ये टेन थीटा। यहां से आपका थीटा इज इक्वल टू टेन इनवर्स 12 अपॉन 35। अब इस क्वेश्चन में हमसे रिजल्टेंट वेलोसिटी भी मांगी गई है कि किस वेलोसिटी से आपके पास रेन आपको अप्रोच करती है। तो रिजल्टेंट वेलोसिटी पाइथागोरस थ्योरम से निकल कर आएगी वेलोसिटी ऑफ विंड का स्क्वायर और प्लस वेलोसिटी ऑफ रेन का स्क्वायर। अब वेलोसिटी ऑफ विंड कितनी है आपके पास 12 मीटर पर सेकंड, मतलब 12 का स्क्वायर। वेलोसिटी ऑफ रेन कितनी है 35 का स्क्वायर। सॉल्व कर लोगे आंसर देगा आपको, क्लियर है। चलो जी सेकंड के बाद Rain is falling vertically with a speed of 35 meter per second. अब देखो रेन आपके पास वर्टिकल फॉल होती है 35 मीटर पर सेकंड की स्पीड से। A woman rides a bicycle with a speed of 12 meter per second. अब देखो एक वुमन 12 मीटर अब किस डायरेक्शन में राइड करती है बाइसिकल, East to west direction. ईस्ट टू वेस्ट डायरेक्शन। तो बेटे ईस्ट टू वेस्ट डायरेक्शन में वुमन आपके पास 12 मीटर पर सेकंड की स्पीड से अपनी बाइसिकल राइड कर रही है। हाँ जी, What is the direction in which she शुड होल्ड हर अम्ब्रेला। सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, वुमन को रेस्ट में लेकर आओगे तो हो जाएगी माइनस वेलोसिटी ऑफ वुमन। आपने क्या करा इसको ग्राफ को कंप्लीट किया इस डायरेक्शन में आपके पास में ऐसे करके बनाया रिजल्टेंट आपने, वर्टिकल से एंगल थीटा, वर्टिकल से एंगल थीटा। सेम चीज आपके पास tan थीटा इज इक्वल टू
वेलोसिटी ऑफ वुमेन अपॉन वेलोसिटी ऑफ रेन, और रिजल्टेंट वेलोसिटी इज इक्वल टू स्क्वायर रूट ऑफ वेलोसिटी ऑफ वुमेन का स्क्वायर और वेलोसिटी ऑफ रेन का स्क्वायर। क्लियर हो गया? तो जी नेक्स्ट पे आ जाओ, क्वेश्चन नंबर 4। Train is moving due to east and a car is moving due to north. देखो अब तो ध्यान समझना, ट्रेन इज मूविंग ड्यू टू ईस्ट, तो ट्रेन जाती है आपके पास ईस्ट की तरफ, ठीक है। कार इज मूविंग ड्यू टू नॉर्थ, ईस्ट वेस्ट साउथ नॉर्थ, इधर होता है ना, ऐसे तो बनाते हैं। अगर ऐसे बनाओगे तो फिर आप ऐसे कर सकते हो, अगर नॉर्थ ऐसे लेकर चलोगे तो फिर आपको ईस्ट इधर लेकर चलना पड़ेगा, वेस्ट इधर लेकर चलना पड़ेगा, ठीक है। अब हमसे क्या कहते हैं आपके इसमें, ट्रेन इज मूविंग ड्यू ईस्ट, तो वेलोसिटी ऑफ ट्रेन हो गई, और आपके पास कार इज मूविंग ड्यू नॉर्थ, ठीक है, तो वेलोसिटी ऑफ कार हो गई। Both with the same speed 30 kilometer per hour. ये देखो ये भी 30 किलोमीटर पर आवर और ये भी 30 किलोमीटर पर आवर, ठीक है। What is the observed speed and direction of motion of car to the passenger in the train? अब देखो कार के बंदे को देखना है विद रिस्पेक्ट टू ट्रेन। अब ट्रेन में बैठा बंदा अपने रिस्पेक्ट में कार को देखना चाहता है, तो सबसे पहले वो खुद को रेस्ट में लेकर आएगा, खुद को रेस्ट में लेकर आएगा, मतलब माइनस वेलोसिटी ऑफ ट्रेन कितना हो गया 30 ऑपोजिट डायरेक्शन में। अब आपके पास इन दोनों को अगर आप देखते हो तो इन दोनों का जो रिजल्टेंट होगा वो ये होगा, ये एंगल कितना होगा आपके पास, यहां से कितना होगा आपके पास में थीटा, आपने क्या लगाया tan थीटा, tan थीटा इज इक्वल टू ये भी 30 और ये भी 30 आपके पास, तो ये होगा 30 अपॉन 30 इज इक्वल टू 1, तो आपके पास थीटा इज इक्वल टू कितना निकलेगा 45 डिग्री। बेटे ये 90 है और ये 45 है, और ये 45 डिग्री किस तरह आपके पास नॉर्थ और वेस्ट की तरफ है आपके पास में, तो आप लोगों को 135 डिग्री नॉर्थ ऑफ ईस्ट, ईस्ट के नॉर्थ में अगर आप जाओगे तो 135 डिग्री जाना है आपने, ठीक है ना। अम्ब्रेला नहीं है, पर्सन को लग रहा है कि कार मूव कर रही है, आप ट्रेन में जा रहे हो ना, तो ट्रेन में बैठे बंदे को लग रहा है कि कार उस तरह डायरेक्शन में जा रही है। जी जी जी, चलिए क्वेश्चन नंबर 4 के बाद, A person standing on a road has to hold his umbrella at 60 degree. देखो जी बड़ा बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, इसके लिए मुझे एक शीट और लेनी पड़ेगी। जी बेटे, ए पर्सन स्टैंडिंग ऑन द रोड, एक पर्सन स्टैंडिंग ऑन द रोड, एक पर्सन आपके इसमें रोड के ऊपर खड़ा है, has to hold his umbrella at his 60 degree. अच्छा देखो उसने क्या करा, वर्टिकल से 60 डिग्री एंगल पर आपके इसमें अम्ब्रेला को होल्ड कर लिया। आप क्या चाहते हो? With the vertical to keep the rain away. ठीक है, He throws the umbrella and start running at 20 meter per second. तो उसने अम्ब्रेला छोड़ के भागना शुरू कर दिया 20 मीटर पर सेकंड की स्पीड से। He finds that raindrops are hitting his head vertically. अब उसे ऐसा लग रहा है कि रेन ड्रॉप वर्टिकल उसको हिट कर रही है, मतलब आप बेटे समझो ये थी आपके पास एक्चुअल रेन की स्पीड, और ये है आपके पास में जो उसको रिजल्टेंट रेट की रेन की स्पीड लग रही है, मतलब जो उसको लग रहा है कि अप्रोच कर रही है इस डायरेक्शन में। बेटे ये 60 डिग्री है तो ये भी कितना होगा 60 डिग्री होगा, क्या क्लियर हो रहा है? ये वेलोसिटी ऑफ रेन, रेन की वेलोसिटी कितनी आपको पता नहीं है, कुछ नहीं पता आपको, रिजल्टेंट स्पीड भी नहीं पता है ना। देखो ध्यान समझो, तो आपके पास एक ऐसा ट्राइंगल है, तुम्हारा समझ लो, एक पर्सन को रेन आपका 60 डिग्री के एंगल पर हिट करती है, उसने 20 की स्पीड से भागना शुरू कर, रेन सीधी हिट करने लगी, ये सीधा कॉन्सेप्ट है। तो एक पर्सन को रेन आता है, ये 60 डिग्री का एंगल है, ये आपके पास 20 मीटर पर सेकंड पर्सन की स्पीड है, नहीं पता वेलोसिटी ऑफ रेन, नहीं पता रिजल्टेंट। अब अगर आप इसके अंदर लगा दोगे sin 60 डिग्री तो वो होगा परपेंडिकुलर अपॉन में हाइपोटेनस, sin 60 होता है आपके पास √3/2 इज इक्वल टू परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस, तो वेलोसिटी ऑफ रेन है आपके पास 40/√3। अच्छा आप इसमें लगा दोगे cos 60 डिग्री, तो ये होगा आपके पास रिजल्टेंट अपॉन में कितना होगा वेलोसिटी ऑफ रेन, cos 60 कितना होता है आपके पास 1/2, रिजल्टेंट आपको नहीं पता, वेलोसिटी ऑफ रेन है आपके पास 40/√3, मल्टीप्लाई में चला जाएगा कितना होगा 20/√3, ये क्या है आपकी रिजल्टेंट।
आगे समझ में। चलो नेक्स्ट करो। ये कौन सा क्वेश्चन था हमारा? हमारा फिफ्थ है ना, क्वेश्चन नंबर 5। ठीक है बेटा, क्वेश्चन नंबर 6 पर आओ। बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये। अब बुक में काफी कॉम्प्लिकेटेड दे रखे हैं, फंस जाओगे इसमें। ठीक है, सीधा लॉजिकल लगा। A man can swim at the rate of 5 km/h in still water. देखो जी, अगेन बड़े प्यारे क्वेश्चन है। एक आदमी 5 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से 5 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से स्विम कर सकता है। ठीक है जी। A river 1 kilometer wide flow at the rate of 3 km/h. देखो बेटे, 1 किलोमीटर की वाइड रिवर है, ये है वेलोसिटी आपके पास में मैन की, और ये है वेलोसिटी रिवर की। कितना? 3 km/h. 3 किलोमीटर पर आवर ये वेलोसिटी है किसकी? रिवर की। हाँ जी, आप क्या चाहते हो? A swimmer wishes to cross the river straight along what देखो बेटे, direction? एक स्विमर ए से लेकर बी तक जाना चाहता है, स्ट्रेट जाना चाहता है, तो यार Along what direction must he strike? किस डायरेक्शन में स्ट्राइक करे वो सीधा चला जाए। देखो लॉजिक से, देखो हम कॉमन सेंस से करेंगे। अगर ये सीधा जाने की कोशिश करेगा, रिवर इसको आगे लेके चली जाएगी। अगर ये इधर जाने की कोशिश करेगा, रिवर इसको उधर लेके चली जाएगी। इसने ए से बी पहुंचना है, तो इसको कोशिश ए से सी जाने की करनी चाहिए। मतलब इसने किस तरफ जाना चाहिए? अपस्ट्रीम की तरफ जाना चाहिए, अपस्ट्रीम, क्योंकि रिवर किधर जाती है? ये डाउनस्ट्रीम। तो अगर ये अपस्ट्रीम जाएगा तो रिवर इसको बी पॉइंट पर पहुंचा देगी। ये अपस्ट्रीम में जाएगा, इसकी स्पीड होगी आपके पास 5 किलोमीटर पर आवर। रिवर इसको सी से बी लेकर जाएगी, रिवर की स्पीड होगी आपके पास 3 किलोमीटर पर आवर। ठीक है जी, क्लियर हो गया? अब ये क्या आपके पास रिजल्टेंट वेलोसिटी है, तो 5 का स्क्वायर ये होगा आपके पास 3 का स्क्वायर, और प्लस में होगा रिजल्टेंट वेलोसिटी का स्क्वायर। 25 माइनस 9 कितना होगा? 16। ये होगा रिजल्टेंट वेलोसिटी का स्क्वायर। तो रिजल्टेंट वेलोसिटी होगी आपके पास 4 किलोमीटर पर आवर। एंगल भी पता होना चाहिए आपको। सुन लो बेटा, ध्यान नहीं देते बिल्कुल भी। ये थीटा पता होना चाहिए आपको, तो आपने क्या लिखा? tan थीटा। या आप एक काम करो, यहाँ से एंगल निकालो, अपस्ट्रीम से एंगल निकालो आप। वेस्टर्न से कितना फाई है? ये फाई है, तो ये भी कितना होगा आपके साथ? फाई होगा। ये फाई होगा ना आपका। आपने लगा दिया इसके अंदर cos फाई, तो cos फाई होगा बेस अपॉन हाइपोटेनस, मतलब 3/5। बेटे फाई निकल कर आ गया आपका cos इनवर्स 3/5। कोई डाउट? कॉन्सेप्ट समझ में आ गया आपको? चलिए क्वेश्चन नंबर 7। जी बेटे पढ़िए। Determine the horizontal force required to displace a mass of 0.03 kg. देखो बेटे, बड़ा प्यारा क्वेश्चन है। एक आपके पास 0.03 kg का आपके पास में मास है m। आपने हॉरिजॉन्टल फोर्स लगाया आपके पास F, और ये अपनी जगह से डिस्प्लेस हो गया, यहां पहुंच गया। वो ए से कहां पहुंच गया? बी पर पहुंच गया। बी पॉइंट पर इसका डाउनवर्ड डायरेक्शन में वेट है आपके पास mg, और इधर फोर्स कितना है आपके पास F। इसके अंदर एक टेंशन लगेगी, कितना आपके इसमें? टेंशन T। इसको आपने ऐसे एक्सटेंड कर दिया, ये एंगल यहाँ थीटा, तो ये एंगल क्या होगा? यहाँ पे भी कितना होगा आपके इसमें? थीटा। बात समझ आ रही है आपको? अच्छा बताओ, क्या पूछते हैं आपसे? फाइंड क्या करना है? Suspended by a string until the string makes an angle with the velocity vertical. कितना? 30 degree. थीटा गिवन आपको 30 डिग्री। अब फोर्स पता करना है। हाँ, determine the horizontal. मैं चलो समझाता हूँ बेटे। आपकी जो टेंशन टी है, ये टेंशन टी दो काम करेगी। सबसे पहले तो जो धागा है, धागे की टेंशन टी कॉस थीटा। टी को आपने क्या करा? इधर रिजॉल्व किया, तो इन द डायरेक्शन ऑफ थीटा हमेशा होता है कॉस थीटा, हमेशा के लिए याद रखो। और थीटा, क्योंकि थीटा की डायरेक्शन में क्या होता है? बेस होता है, और बेस किस में आता है आपका? कॉस में आता है। थीटा की ऑपोजिट डायरेक्शन में क्या होता है? परपेंडिकुलर होता है। परपेंडिकुलर में कौन आता है आपके? इसमें साइन आता है। तो इन द डायरेक्शन ऑफ थीटा क्या होगा? टी कॉस थीटा। और उसकी जो परपेंडिकुलर डायरेक्शन होगी वहां पर कितना होगा आपके पास? टी साइन थीटा होगा। तो आपका जो टी साइन थीटा है वो किसको बैलेंस कर रहा है? आपका फोर्स को। बड़ा आसान तरीके से कहूंगा आपको। और आपका जो टी कॉस थीटा है वो बैलेंस करता है किसको? वेट को, mg को। अगर आप इन दोनों को आपस में डिवाइड कर देते हो, मतलब आप क्या करते हो? आपने टी साइन थीटा को टी कॉस थीटा से डिवाइड किया, ये बना आपका F/mg। तो आपके पास में जो tan थीटा बचेगा वो tan थीटा होगा आपके पास F/mg। क्लियर हो गया यहाँ तक का?
थीटा कितना आपका 30 डिग्री, आपने कहा tan 30 डिग्री इज इक्वल टू, ये होगा आपके पास में फोर्स F अपॉन में कितना होगा आपके पास mg, तो फोर्स F इज इक्वल टू कितना होगा mg, tan 30 होगा 1 अपॉन रूट। ठीक है जी, क्लियर, आ गया समझ में आप। बस बेटे ये 7 क्वेश्चन है, अब इनके ऊपर बेस कुछ क्वेश्चन प्रॉब्लम फॉर प्रैक्टिस के आप लोग ट्राई करो। कोई भी अगर आपको डाउट होता है तो आप 93 10 97 97 87 पर व्हाट्सएप करो।